हेलो दोस्तों, नमस्कार। मुझसे कई भाई कमेंट पूछते हैं कि कौन सी बाइक लूं। मैं उनसे रिकमेंड करना चाहता हूँ, अगर इस हीरो में आपको पसंद नहीं है तो आप टीवीएस में जा सकते हो। एक है टीवीएस स्पोर्ट बाइक, काफ़ी बेहतरीन बाइक है। इसका माइलेज भी अच्छा है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आप चला सकते हो। आपको पसंद नहीं, आप बेच भी सकते हो। इसको काफ़ी अच्छा वैल्यू मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। प्राइस इसका है 66,493 रुपया। जो भाई इसको वीडियो को देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते दोस्तों, सब्सक्राइब कर लिया करो। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलते अगले वीडियो में दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया।